दोस्तों, हम मिट्टी में से कुछ टॉयज निकालने वाले। आज हम ना मिट्टी में से बहुत सारे टॉयज निकालेंगे। ये देखो, मिट्टी में से बहुत सारे टॉयज वाओ, ये निकालेंगे। देखो मुझे क्या मिला है, एक तोता। एक तोता, देखो एक चेंचो, देखो मुझे एक ऑटो रिक्शा मिला, कितना अच्छा है। और कुछ ढूंढते हैं, देखो ये गिर गया, देखो एक रेड कलर में मोटरसाइकिल कितनी सुंदर है। अरे ये क्या है, एक ऊँट है, एक ऊँट है, ढूंढते हैं। अरे एक जिराफ, कितने सारे खिलौने इकट्ठे करेंगे। देखो एक फाइटर प्लेन, कितना सुंदर है, अच्छा बहुत अच्छा है, कितना सुंदरता। देखो एक पेड़, देखो एक रेसिंग गार्ड, और देखो एक बच्चा, इसको तो पहले बाद में निकालेंगे। देखो, अरे इसको मत पकड़ो, अरे ले लो बच्चे, अपनी टोकरी में रख दो बच्चे। अरे क्या कर रहे हो, फिर से कैसे करेंगे। देखो एक फिर से जिराफ, और देखो इसको टोकरी में डालो। और देखो एक काला तेंदुआ, देखो एक टाइगर, और क्या निकलेगा। और देखो एक ऊँट का बच्चा, और कितना क्यूट था। और देखो फिर से फाइटर प्लेन। अब क्या है, एक गऊ, कितनी अच्छी गऊ है, कितनी अच्छी गऊ है। और यहाँ देखो कितने सारे तेने, दो दो जहाज हो गए, तीन तीन जहाज। हम इसे पानी से धोएंगे। देखो कितना सुंदर बन गया, नहीं देखा, ये सारे मिट्टी में गंदे हो चुके थे। वो दो दो फाइटर प्लेन, इसका ऊपर एक लाइट है, और यहाँ पर भी कितनी सारी लाइट्स है। बाय दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। बाय।